हाय फ्रेंड, ऑनलाइन ईयर पे आपका स्वागत है। और मैं अभी आज जो आप लोगों को दिखाना चाह रहा हूँ कि एक कीबोर्ड है। कीबोर्ड का मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। तो कीबोर्ड का मैं नाम यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। इसका नाम क्या है, यहाँ पे नाम है पुंटा। ठीक है, तो इस कीबोर्ड में आज मैं अनबॉक्सिंग करूँगा। तो आप लोग देखेंगे और इसके साथ क्या दे रहा है, क्वालिटी क्या है, पूरा डिटेल्स आज इस वीडियो में बनाने जा रहा हूँ। तो मेरा जो वीडियो है ये शुरू से लास्ट तक देखिए। और मेरा जो चैनल है आपका सब्सक्राइब किया है तो अच्छा बात है, अगर नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए। चलो इसको मैं अभी अनबॉक्सिंग करूँगा और पूरा डिटेल्स सब देखूँगा। चलो इस वीडियो में देख रहे हो कि कीबोर्ड में जो है यहाँ पे सील है। ठीक है, तो सील जो है बढ़िया सील है, यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे लिखा है कि ओके टेस्टेड। ठीक है, तो कीबोर्ड का पैक तो बढ़िया तरीके से देख रहे हो। तो चलो इसको मैं अनबॉक्सिंग करता हूँ। तो ये है सील को मैं अभी अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। ठीक है, तो ये भी मैं अनबॉक्सिंग कर दिया हूँ। और यहाँ पे लॉक है, इसको ध्यान से ओपन करना है। कई कस्टमर या देखते हैं कि ये रॉन्ग साइड में ओपन करता है, तो ऐसा मत करना। तो ये है इसका कीबोर्ड। तो देख सकते हो कीबोर्ड का जो वायर है ये बढ़िया क्वालिटी का वायर है। देखिए यहाँ पे स्क्रैचलेस है, मतलब यहाँ पे आप स्लिप नहीं करेगा। ठीक है, और प्लास्टिक को मैं बाहर कर देता हूँ। देखिए, और ये मैट फिनिश कलर का है, यहाँ पे स्लिप नहीं करेगा, स्क्रैचलेस होगा ये जो कीबोर्ड है। ठीक है, और बटन जो है थोड़ा कड़क है, लेकिन प्रेस करने में इतना सॉफ्ट नहीं है। ठीक है, थोड़ा सा कड़क है। ठीक है, तो इसमें जो है यूएसबी कोई भी लैपटॉप या डेस्कटॉप में आप इनपुट कर सकते हो। देखिए कंप्यूटर में, लैपटॉप में एक साउंड दिया। देखिए साउंड आप लोग को सुना चाहता हूँ। ठीक है, एक हल्का सा साउंड आया और देखता हूँ काम क्या कर रहा है। तो अभी तक देखिए अभी काम कर रहा है। ठीक है, डिस्प्ले देखिए बढ़िया काम कर रहा है। ठीक है, और ये जो कीबोर्ड है थोड़ा सा देखिए टाइप कैसा हो रहा है, आप गौर से देखिए। यहाँ पे टाइप बढ़िया तरीके से टाइप हो रहा है, गौर से देखिए। कैमरा को थोड़ा सा जूम कीजिए यहाँ पर। तो अभी देख रहे हैं कि जूम करेंगे अभी। और यहाँ पे देखिए कैसे काम कर रहा है, आप देख सकते हैं। बहुत स्पीड से काम कर रहा हूँ। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे कितना टाइप कर रहा हूँ। ओके, तो गौर से देखिए। ठीक है, फिर से मैं टाइप कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पे ये, ठीक है, ये बढ़िया कंपनी का है, सस्ते में आपको मिल जाता है, लोएस्ट प्राइस में। ये आपको 250 से 300 में आपको ये मिल जाएगा सस्ते में। तो ये अनबॉक्सिंग कैसे लगा आपको? सस्ते में आपको मिल जाता है, प्राइस सब मैंने बोल दिया हूँ। ये 250 से 300 में मिल जाता है और सस्ते में कंपनी का है। बहुत कंपनी ये कलरफुल है, मतलब डब्बा, कीबोर्ड नहीं डब्बा, कलरफुल है। और यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे दे रहा है थोड़ा लॉक है। ये कीबोर्ड को थोड़ा एंगल शेप में आ जाता है। ठीक है, तो ऐसा वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर सब्सक्राइब किया है तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए। वॉचिंग करने का धन्यवाद। थैंक यू। जय